तो गाइस एक मंथ बाद अभी 50 लाख का सत्यानाश करने के बाद बन चुकी है अपनी गाड़ी बन के तैयार। राजस्थान बॉडी कैबिन में बन के तैयार हुई है, देख सकते हो। ये पूरी गाड़ी देखो अपनी, ये देखो कितनी मस्त लग रही है ये अपनी गाड़ी। अभी ये देखो, अभी नीचे उतर के दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ पर ये देखो कितना मस्त व्यू आ रहा है गाड़ी का। अभी चलते हैं यहाँ पर भी रेडियम का काम होता हुआ है, तो इसीलिए एक मंथ लगे इतना टाइम। अभी गाड़ी लेके चलते हैं उधर। थोड़ा सा पेपर वर्क का काम हो गया था, जहाँ से हम लोगों ने गाड़ी लिए थे अपनी टाटा मोटर्स के शोरूम में। देख सकते हो लास्ट एपिसोड का सीन। लास्ट एपिसोड लिख के भी आया था इधर, तो आप इसके स्क्रीन का सामने आप देख सकते हो आ रहे सब कुछ। अभी चीज़ लेके निकले थे हम लोग बॉडी बिल्डिंग के वास्ते। और अभी ये देखो, अभी जो है ना पूरे 50 लाख लगा के अभी वहाँ पर भी पेपर लगाने में 2.5 लाख हो गया था खर्चा। फिर भी अभी थोड़े बहुत बिलिंग बाकी है, जैसे कि लास्ट एपिसोड में उस वक्त का ये सीन हुआ था। तो अभी चलते और अभी चलेंगे इधर से। अभी पुल पे ये देखो नीचे नदी बह। अभी चलते अभी इधर से। ओ चढ़ा दी फुटपाथ पे। अभी यहाँ से, अबे यार मैं चढ़ा दे रहा हूँ फुटपाथ पे। अभी चलते जल्दी से। तो क्या आ चुके हैं पुल लगी इधर। तो अभी यहाँ पर अभी गाड़ी को भी जगह भी नहीं है, तो अभी चलते हैं यहाँ से अभी। और इनके यहाँ पर अभी भी कोई गाड़ी नहीं आई हुई है। जो मैंने चेचिस लाया था तब झारखंड से चेचिस आई थी, तो अभी उनके पास कोई गाड़ियाँ नहीं रहती क्या भाई, मुझे पता है नहीं यार। तो अभी ये पीछे भी कितने कंजूस लोग के, पीछे 1 इंच का भी गैप नहीं छोड़ा, डायरेक्ट दीवार वहाँ पर ही कर दी। तो अभी इधर तो लास्ट एपिसोड में देख सकते हो हम निकले थे डीजल टंकी फुल करने के लिए, जैसे कि आपके स्क्रीन के सामने आ रहा होगा। तो अभी मैंने ना पूरी टंकी फुल करा ली थी। कम से कम वो 100 किलोमीटर तक के तो चलेंगे अभी, क्योंकि अभी हम लोग है ना कच्चे माल पे चलेंगे अपनी ट्रक। अभी पूरी गाड़ी कच्चे माल पे चलने वाली है, तो अभी इसीलिए हमने इसकी टंकी फुल करके रखी थी, क्योंकि ऑल इंडिया चलेंगे तो कहीं पर भी टंकी ख़त्म हो सकती। तो बाय गाइस।